शिकायतें सूख गई पीली पत्तियों की तरह थी, जो हर बार बन जाती थी खाद पेड़ पर चमकते नए पत्तों के लिए। कितनी बार गुस्से में होने पर उसने बरगद को झकझोर दिया होगा, यह उसे भी याद नहीं। जब वह थककर दीवार से पीठ टिकाकर रोने लगता, ठीक उसी वक्त किसी डाल पर गाने लगती थी भागता और सफेद गालों वाली बुलबुल। डालों पर झूलते हुए वह उन पंछियों को देर तक तकता रहता, उन आवाजों में खोते हुए भूल जाता अपने गुस्से को। दीवार के पास फैलाई डाल से लिपटकर वह टूटी हुई कुर्सियों पर पैर टिकाकर सो जाता, या फिर डालियों में बाहों को बांधकर झूलता रहता सारी दोपहर झूला। वह सोचता है बरगद अगर हमारी तरह होता तो कितनी शिकायतें करता। उसने जाने कितनी बार बरगद को तंग किया होगा। जब पतझड़ के दिनों में भी एक भी पत्ता नहीं बचता बरगद पर, या कभी आंधी में टूट जाती कोई डाल, तब भी वह चुपचाप सुनाता रहता सारी कहानियां। रातों को वह जब भी रुआंसा हो जाता तो रेडियो पर गीत सुनते हुए बिना पत्तों के उस सफेद हो चुके बरगद को देखता रहता। बरगद शायद कह रहा होता है, तुम चुपचाप देखो, मैं अगले महीने कैसे हरा हो जाऊंगा। दोपहरों में वह दीवार पर बैठकर सुनता रहता आसपास की आवाजें, बरगद की सफेद टहनियों को सहलाते हुए। गायों की घंटियों से लेकर बच्चों के रोने तक की आवाजें बरगद की सूखी डालों पर झूलती रहती। और फिर कुछ दिनों बाद भादों की शामों से लिपटकर बरगद जब फिर से पूरा हरा भरा बना लेता खुद को, छोटे छोटे हरे व लाल पत्तों पर नाच रही होती ठहर गई बारिश की बूंदें, तब बरगद भी गाने लगता गीत चिड़िया के साथ मिलकर। दिन भर उसकी डालियों पर तैरती चहचहाट और रातों में उसकी डालियों पर चमकने लगते ओंठों पर तैरते हुए आते अरजस, और वह नाक के नीचे तक पहुंचते अपने बेतरतीब बालों को गूंथते हुए सुनता रहता यह गीत। बुनते हुए ख्वाब बरगद के नए उगते पत्तों से, वे ख्वाब जो खाद थे सूखे पत्तों की तरह, फिर से वह हरा हो जाने के लिए। यही तो है जो हर बार होता है वैसे ही। कितना दुख होता है जब आसपास की चीज, वे सारी चीजें जिनसे हम एक उम्र पार करते हैं, उसके बाद हमारे होने को कभी स्वीकार नहीं कर पाते। हम बस होते हैं एक अघोषित समझौते की तरह। काश सब उस बरगद की तरह हमें स्वीकार कर लेते, जैसे हम हैं वैसे ही।